दोस्तों पहले आप यहाँ पे साउंड इफेक्ट को सुनिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट यहाँ पे आपको मिल जाता है। देखिए जितना चाहे उतना आप ट्रेंडिंग वाला साउंड जैसा चाहे वैसा आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ से बहुत सिंपल तरीका है डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों अगर आप लॉन्ग वीडियो एडिट करते हैं या शॉर्ट वीडियो एडिट करते हैं, दोस्तों आप या यूट्यूब के लिए वीडियो बनाते हैं या फेसबुक के लिए वीडियो बनाते हैं या इंस्टाग्राम के लिए वीडियो बनाते हैं, दोस्तों जब आप अपने वीडियो को एडिट करते हैं तो दोस्तों आपको साउंड इफेक्ट को जरूरत तो पड़ता है। साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में डालेंगे तो आपका वीडियो बहुत ही अच्छा देखने में और सुनने में लगता है। तो दोस्तों जब आप साउंड इफेक्ट यूट्यूब से डाउनलोड करते हैं तो कहीं ना कहीं जाके दोस्तों आपको कॉपीराइट देखने को मिल जाता है। मगर दोस्तों मैं आपको एक ऐसा वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपको फ्री है, आपको 1 रुपया भी पैसा नहीं देना है। आपको यहाँ से फ्री में अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। 10-20 साउंड इफेक्ट यहाँ पे नहीं है दोस्तों, आपको यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसा चाहिए वैसा आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। और इसका डाउनलोड करने का दोस्तों डाउनलोड करने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसान है यहाँ से डाउनलोड करना। दोस्तों ये कहाँ से मिलेगा तो वीडियो में बने रहे और पूरा जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल ओपन करना है और क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। जैसे क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको सर्च बार में लिखना है माई इन स्टैंड। इस तरीके से दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना है माई इन स्टैंड। इस तरीके से लेके जो आपके यहाँ पे पहला वेबसाइट आ रहा है देखिए माई इन स्टैंड का, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें आपको अगर आपको बोलता है कि कोई जीमेल आईडी से लॉगिन करने के लिए आपको सिंपल से आपको कोई भी जीमेल आईडी से इसको लॉगिन कर लेना है और आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है माई इन स्टेट ट्रेंडिंग इन अनलिमिटेड स्टेटस। यहाँ पे आपको ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट मिल जाता है जो कि मैं आपको यहाँ पे प्ले करके आपको सुनाता हूँ। दोस्तों आप देख ही सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। जैसा चाहिए वैसा आपको यहाँ पे साउंड इफेक्ट आप यहाँ से ले सकते हो, वो भी फ्री में, आपको 1 रुपया भी पैसा नहीं देना है, कर सकते हैं। तो कैसे डाउनलोड करना है दोस्तों, आपको जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगे उसको डाउनलोड करने के लिए आपको जो ये साउंड इफेक्ट का नीचे जो लिखा हुआ अक्षर है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जो भी आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगे उस वाला साउंड इफेक्ट को नीचे जो लिखा हुआ अक्षर है उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। देखिए जैसे जो साउंड इफेक्ट के नीचे जो लिखा हुआ अक्षर है उस पर आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको सबसे नीचे है देखिए डाउनलोड MP3 यहाँ पे लिखा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे ये डाउनलोड हो जाएगा, बहुत ही फास्ट डाउनलोड हो जाता है। अभी देखिए यहाँ पे ऊपर दिखाएगा कि ये डाउनलोड कंप्लीट, ये तरीके से जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। आपको जितना चाहिए उतना इस वेबसाइट से आप साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। तो ऊपर ये देखिए डाउनलोड हो रहा है, बहुत फास्ट डाउनलोड हो जाता है। मेरा नेट स्लो है इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। ये देखिए डाउनलोड हो गया। इस तरीके दोस्तों आपको जितना चाहिए उतना साउंड इफेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अनलिमिटेड यहाँ पे साउंड इफेक्ट आपको मिल जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। बाय।